दिव्य श्री राधा माधव प्रेम की मधुर झांकी। झांकी 26। अखिल रसामृत सिंधु अचिंत्यानंत नित्य युगपत परस्पर विरोधी धर्म गुणाश्रय स्वरूप भगवान श्याम सुंदर और परम त्यागमयी प्रेम मूर्ति श्री कृष्ण प्राणा श्री गोपांगनाओं के विशुद्ध प्रेम में पूर्व राग के हेतुओं का संकेत बताने वाले कुछ पद पिछली झांकी में आ चुके हैं। अब यहाँ मुरली ध्वनि, दूर से श्री कृष्ण वाणी श्रवण, गुड़ श्रवण, बंदी जन द्वारा गुड़ श्रवण, सखी द्वारा गुड़ श्रवण, इन 5 हेतुओं का संकेत बताने वाले पद दिए जाते हैं। मुरली ध्वनि। गयो मन मेरो सब कुछ त्याग, मुरली की सुनी मधुर तान मन उमग्यो अति अनुराग। अधर सुधारस सनी सुनाई, गाय मधुरतम राग, मधुर दिव्य रस भर्यो हृदय में अग जग छयो विराग। जिनसे शोक मोह मद लज्जा गर्व चल्यो भय भाग, मिटी सकल ममता अभिलाषा भुक्ति मुक्ति की मांग। मधुर मिलन की एक लालसा उठी तीव्रतम जाग, दय दर्शन कृतार्थ करी हैं कब मन मोहन बड़भाग। मुरली की मधुर तान सुनते ही मन में अत्यंत अनुराग उमड़ आया और मेरा मन सब कुछ त्याग कर चला गया मुरली बजाने वाले के पास। उसने अपने अधर सुधार रस से सनी हुई मधुरतम राग मुरली में गाकर सुनाई, जिससे मेरा हृदय दिव्य मधुर रस से भर गया और सारे जगत प्रपंच के प्रति वैराग्य छा गया। शोक मोह मद लज्जा और गर्व नष्ट हो गए और भय भाग छूटा। जगत के पदार्थों की सारी ममता, सारी अभिलाषा और भोग मोक्ष की मांग मिट गई। बस प्रियतम श्याम सुंदर के मधुर मिलन की एकमात्र अत्यंत तीव्र लालसा जाग उठी। वे बड़भागी मनमोहन दर्शन देखकर कब मुझे कृतार्थ करेंगे। दूर से श्री कृष्ण वाणी श्रवण। सुनि सहसा सुर मधुर भई हों बावरी, विध्यो प्रेम को बान भयो ही घावरी। मधुर कसक कमनीय भर्यो रस भावरी, मिट्यो सकल अभिमान गयो सब तावरी। भोग राग मिट गयो न रह्यो झुकावरी, भयो समर्पण निराबरन न दुरावरी। मन गति सूधी भई न रहे पड़ावरी, भय विषाद लज्जा को भयो अभावरी। जाग्यो अमिट अमाप मिलन को चावरी, सखी अब मोकू माधव बेगी मिलावरी। एक दिन अचानक मैंने श्याम सुंदर की मधुर वाणी का श्रवण सुन लिया और उसी क्षण बावली हो गई। मेरा हृदय प्रेम बाण से बिध गया और उसमें घाव हो गया। तब से वह घाव रस और भाव से भरा है और उसमें सदा वांछनीय मीठी मीठी पीड़ा हो रही है। मेरा सारा अभिमान मिट गया है और सारा ताव जाता रहा है। भोगा शक्ति नष्ट हो गई, मन का कहीं भी कोई झुकाव नहीं रह गया। श्री श्याम सुंदर के प्रति मेरा निरावरण समर्पण हो चुका, कहीं कुछ भी छिपाव नहीं रह गया। मन की गति सीधी उनकी ओर ही हो गई, कहीं भी बीच में रुकने टिकने के लिए स्थान नहीं रह गए। मेरे भय विषाद लज्जा का सर्वथा अभाव हो गया और प्रियतम श्याम सुंदर से मिलने की अक्षय अपार मीठी मीठी अभिलाषा जाग उठी। सखी, अब तो मुझको उन प्यारे माधव से शीघ्र मिला दे। गुड़ श्रवण। श्याम विमल गुण सुनत गोपिका, तन धन सकल भुलानी हो। मन हर लियो श्याम गुण ताको, सो बिनु मोल बिकानी हो। रंग भरे रस भरे गुण भरे, मोहन रस के खानी हो। करी ताहि सब भांति अकर्मी, दुख सुख रहित दीवानी हो। रोवत कबहु हसत बिलपत अति, निरतत रहत चुपानी हो। कबहु प्रेम रस बरनत बहुविधि, भाव निमग्न सयानी हो। कबहु असंबद्ध बोलत बहु, करत प्रलाप परानी हो। भई विचित्र दशा गोपी की, प्रेम समुद्र समानी हो। पूर्व राग के परम प्रेम को, मूरति प्रिय मन मानी हो। धन्य धन्य रसमयी गोपिका, दिव्य प्रेम सहदानी हो।
प्रियतम श्याम सुंदर के निर्मल गुणों को श्रवण करते ही गोपी अपने तन को, धन संपत्ति को, घर संपत्ति, गाय भैंस, आत्मीय स्वजन सबको भूल गई। श्याम सुंदर के गुणों ने उसके मन को हर लिया और वह बिना मोल के ही बिक गई। वे मोहन लीला रस और गुणों से परिपूर्ण रस की खान है। उनके गुणों ने उसे सब प्रकार से कर्म रहित, दुख सुख रहित पगली बना दिया। वह कभी रोती है, कभी हंसती है, कभी अत्यंत विलाप करती है, कभी नाचती है, कभी चुप रह जाती है और कभी भाव में डूबी हुई सयानी बनकर बहुत प्रकार से प्रेम रस का व्याख्यान करने लगती है एवं कभी असंबद्ध बोलती हुई बहुत प्रकार से प्रलाप करने लगती है तथा कभी भाग जाती है। उस गोपी की विचित्र दशा हो गई है। वह प्रेम समुद्र में समा गई है। वह पूर्व राग के परम प्रेम की साक्षात मूर्ति हो गई है और प्रियतम के मन को भा गई है। वह रसमयी गोपी धन्य है, धन्य है जो दिव्य प्रेम की पहचान रूप है। बंदी जन द्वारा गुण श्रवण। बंदी जन आए गुण गावत, मोद भरे मन मोहन प्रिय गुण रूप रुचिर बहु भांति सुनावत। अतुलनीय गुण रूप सुधानिधि, कितहु न कछु उपमा कवि पावत। विविध विचित्र विमल गुण बरनत, करत सबनि को मोद बढ़ावत। भाग्यवान उन बंदी जन को देखि मधुरतम रस बरसावत। प्रेम अग्नि प्रगटी उर अंदर, भोग राग अभिलाष जरावत। मधुर रूप गुण निधि कै सुनि मोह, लगी न बेर हृदय में लावत। कर एकाधिपत्य मोह मन में, आए बसे प्रिय हसत हसावत। तब ते सखी मैं भई बांवरी, रही न सुधि कछु करत करावत। कब वे मिले प्राणधन मोको, सरस हृदय सो ही सरसावत। उस दिन बंदी जन आकर प्रसन्नता से भरे हुए मन से प्रियतम मोहन के रुचिर गुणों एवं रूपों को भांति भांति से गाने और सुनाने लगे। वे प्रियतम गुण रूप सुधा के अतुलनीय समुद्र हैं। कविगण उनके लिए कहीं कुछ भी उपमा नहीं ढूंढ पाते। बंदीजन उनके विविध विचित्र निर्मल गुणों का वर्णन करके सबका मोद बढ़ाने लगे। उन सौभाग्यवान बंदीजन को इस प्रकार रस बरसाते देखकर मेरे हृदय में भोगाशक्ति तथा भोग कामना को जलाती हुई प्रेम की अग्नि प्रकट हो गई। फिर उन मधुर रूप गुण समुद्र श्याम सुंदर को भोगाशक्ति कामना से शून्य हृदय में लाते मुझे जरा भी देर न लगी। वे प्रियतम स्वयं हंसते और मुझे आनंद में हंसाते हुए तुरंत ही एकाधिपत्य करके मेरे मन में आ विराजे। यूं वे मेरे अंदर तो विराज गए, पर सखी मैं तब से बावली हो गई। क्या करती हूँ, क्या कराती हूँ, इसकी कुछ भी स्मृति नहीं रह गई और यही चाह करने लगी कि कब वे मेरे प्राणधन बाहर भी अपने सरस हृदय से मेरे हृदय को सरसाते हुए मिलेंगे। सखी से गुण श्रवण। सखी सो सुनिवा दिन गुणगान, रंग रूप रस जस परिपूरन, रसिक राज रस खान। ता दिन ते उर बसी माधुरी, मूरति मोद निधान। चलत खात सोवत जागत नित, पल न परत व्यवधान। सखी तुम कहो सबई मेरे हित, चहो सदा कल्याण। किंतु विवश मुहि सुधि न रही कछु, रह्यो न जग को ध्यान। बिसरी लोक वेद मर्यादा, ममता कुल की कान। मिलवे को अति आतुर मन, पल बीतत जुगनि समान। मोहि न मुक्ति की वांछा सजनी, नहीं नरक भय भान। अब तो मिलो श्याम प्रिय निधरक, गाए बजाए निशान। उस दिन उन लीला रूप रस यश आदि से परिपूर्ण रसिक राजरस खान श्री श्याम सुंदर के गुणों का गान सखी के मुख से सुना। सुनते ही उसी दिन से वह अत्यंत आनंद निधि माधुरी मूर्ति मेरे हृदय में बस गई। चलते खाते सोते जगते सभी समय वह विराजित रहती है। एक पल के लिए भी उससे जरा भी व्यवधान नहीं होता। सखी तुम सब मेरे हित के लिए ही मुझे कह रही हो, मुझको समझा रही हो,
क्योंकि तुम सदा ही मेरा कल्याण चाहती हो, परंतु मैं विवश हूँ। मुझे कुछ भी सुध बुध नहीं रही है। जगत का जरा भी ध्यान नहीं रह गया है। लोक वेद की सारी मर्यादा मुझे भूल गई है। न किसी प्राणी पदार्थ में ममता की स्मृति है और न कुल की लाज की ही। मेरा मन उन प्रियतम से प्रत्यक्ष मिलने के लिए अत्यंत आतुर हो रहा है। एक एक पल युगों के समान बीत रहा है। सजनी, मुझे न मुक्ति की इच्छा है और न नरक के भय का ही भान है। अब तो सखी मैं प्रियतम श्याम सुंदर से बेधड़क गाती और धौंसा बजाती हुई मिलूंगी। समर्पण की पराकाष्ठा है। जय जय श्री राधे।